वीडियो घनी लंबी बन जाओगी यार। कहीं दिक्कत है। कैश भी आई है। यस। ये पंखुड़ी निकल गया होगा, फट गया होगा। ये लगानी पड़ेगी पंखुड़ी। लगानी पड़ेगी, ये पड़ेगी नहीं पड़ेगी। ये आया। वाह वेरी ब्यूटीफुल। उनके चार्जर वाले हैं। इसमें एक्सेसरीज प्रोपेलर का just opening SSH. इनमें पे पंखा का चला दे। बात सब लगा देना है सर। एक दो तीन चार पाँच छः सात 10 12 चार ही लागे, 4 जोड़ी। 12 तेरे सारी बदी गए। ये 2 केबल डी टाइप सी टाइप और चार्जर एप्पल की मिला के होगी। चार्जर कहाँ है? चार्जर नीचे कि मोबाइल से करने पड़ेगा। ये चार्जर एक केबल इसमें लगी है। ये एक जोड़ी स्टिक में हो ठीक है। और एक जोड़ी एक्स्ट्रा। अच्छा वो इसमें बैटरी होते हैं। इसमें निकलेगी बैटरी, एक बैटरी, 2 बैटरी, 3 बैटरी, एक चार्जर केबल, ये चार्जर, ये एडेप्टर। अच्छा ये डाटा केबल। बस बैटरी डाउन है इसकी। उड़ा तो फिर कराना चाहिए ना सुबह